गुड मॉर्निंग। तो अभी टाइम है ऑलमोस्ट 11टा खंड हो काली आसिक पूरा प्रबल टाड़ी जाइए 5 घंटा खंड गाड़ी चलई पूरा अवस्था बाहर हो जाता आसिक सीधा शोई कि जना नहीं। आज सका उठिली पागटा पूरा बढ़िया पागटा कर भावुँ ना ये पचर गाड़ीटा घर थुआई काढ़ी वर्षा तो कमीगला एग्जॉस्टा चेंज करदेवी मजा आसो। आउ गोटे कथा कौन ना कल जो आइला बेले आम जो केउझर नहीं कि मुझे केउझर तो जोड़ा बड़बिल जाए छाड़ केउझर पानी खोली आसे जो रोड एत कदर्य रोड माने लिटराली मुझे कहूँ जी चलाऊ गाड़ी से पागला हो आपड़ा खापड़ा माने प्याच खाली प्याच आ सी भी पुणी माने 1 मीटर 1 फुट 2 फुट जाए मतलब पूरा खाल वाला गड्ढा सब पूरा माने एत चिड़गली एत राग चला कौन करी कि आसा पड़ा कौन ये आमर थुआई गुरसेवाक बिग शॉट एग्जॉस्ट जोटा कि पेटी आमर पैक होगी थुआई स्टेनलेस स्टील फिनिश वाओ नाइस अवस्था नहीं यार पूरा ये पेटी काढ़ी सारी आम एग्जॉस्ट को यहाँ आमर 2टा रॉकेट गुरसेवाक बिग शॉट एग्जॉस्ट तो टे पोछी पाची रेडी करदे नहीं फिट करा ऑलमोस्ट माने 40 ରୁ 45 मिनट लगे मत चेंज करा एग्जॉस्टा मु घरे ही चेंज कर दिए मैंने कौन कहि अवस्था बाहर बजला बस बस झाड़ नाड़ आंटी पूरा कौन कह यार छाड़ तो कम तो होगला तो ये देखो एमती देखा एमती थिला कौन है साउंड तो ये तार फिल आस एक्चुअली मुझे लगे ना वर्षा काढ़ी दी आउ 15 दिन खंड पर लगे था मेन कथा कौन है ना काली मुझे जो केउझर फेरुली तो मो आगे जड़े एमती झिटी नहीं गला सी रेडियो स्टोर लगे से तो साउंड शुणी मुझे पूरा मुझे मुझे तो मत भी एग्जॉस्ट लगे पड़ो तो से मुझे एग्जॉस्ट लगे देखिपे आप केमती देखा फाइनाली आम गुरसेवाक बिग शॉट एग्जॉस्ट रेडी है तो ये तार साउंड टेस्ट शुणा केमती कौन साउंड आसुच्ची एक्चुअल आम कोल्ड स्टार्ट अलरेडी दे सारी बहुत ही लाउड केते दिन पर मुझे शुणुची मो कान कौन हो जाऊँ लिटराली घर भितर कमेंट रे कहे साउंडटा केमती है ओह मस्त सुकून जो खुशी ना 1 दिन पर मुझे पुणी एग्जॉस्ट लगेली आर साउंडटा 1 दिन पर शुणिली मैंने बहुत ही खुशी लगुच ओहो ए जा गाधे पाधे खाया कर रेस्ट नवा देह पूरा झाड़ नाड़ हो पूरा अवस्था बाहर बाहर जाइए